ਇੱਕਦਮ ਕੱਪੜੇ ਉਤਾਰ ਲੈਂਦੇ, ਬੜੇ ਜਿਵੇਂ ਕਿਤੇ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਨਮਸਕਾਰ ਜੀ, ਪਿਆਰ ਦਰਸ਼ਕੋ, ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿੰਨਰ ਸਮਾਜ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ। ਅੱਜ ਕਿੰਨਰ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਕੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਲਈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕਾਜਲ ਮੰਗਲ ਮੁਖੀ ਜੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਮੰਗਲ ਸੰਸਥਾ ਦੇ ਨੈਸ਼ਨਲ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਹੈ। ਨਮਸਕਾਰ ਜੀ। ਨਮਸਕਾਰ ਜੀ। ਨਮਸਕਾਰ ਜੀ। ਅੱਜ ਸਿੱਧੇ ਪਹਿਲੇ ਸਵਾਲ ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂ ਗੱਲਬਾਤ ਤਾਂ ਕਿੰਨੀ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਦੱਸਿਓ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿੰਨਰ ਸਮਾਜ ਦੇ ਲੋਕ ਹੈ, ਇੱਕਦਮ ਕੱਪੜੇ ਉਤਾਰ ਲੈਂਦੇ, ਬੜੇ ਜਿਵੇਂ ਕਿਤੇ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਦੇਖੀਏ, ਕਿੰਨਰ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੋਂ ਕੁਛ ਲੋਕ, ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਵੀ ਸਮਾਜ ਵਿੱਚ ਜਾਓ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਪੁਰਸ਼ ਹੋ ਚਾਹੇ ਸਤਰੀ ਹੋ ਚਾਹੇ ਕਿੰਨਰ ਹੋ, ਹੈ ਨਾ। ਤੋ ਅਗਰ ਕੋਈ ਪੁਰਸ਼ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਕਰਤਾ ਹੈ ਤੋ ਪੁਰਸ਼ ਕਾ ਨਾਮ ਹੋਤਾ ਹੈ ਔਰ ਉਸਕੀ ਏਕ ਪਹਿਚਾਨ ਹੋਤਾ ਹੈ ਔਰ ਉਸਕੀ ਜੋ ਵੀ ਜੋ ਹੋਤਾ ਹੈ ਉਸਕੀ ਨਾਮ ਸੇ ਪੁਕਾਰਾ ਜਾਤਾ ਹੈ। ਔਰ ਸਤਰੀ ਮੇਂ ਵੀ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਕਰਤੀ ਹੈ ਤੋ ਉਸਕੀ ਨਾਮ ਹੋਤੀ ਹੈ, ਮਗਰ ਕੋਈ ਕਿੰਨਰ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਕਰੇਗਾ ਤੋ ਸਭ ਕਿੰਨਰੋਂ ਕੇ ਉੱਪਰ ਉਂਗਲੀ ਉੱਠਤਾ ਹੈ। ਸਹੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਆਪਨੇ ਜੋ ਵੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੈ, ਜੈਸੀ ਟ੍ਰੇਨੋ ਮੇ ਨੰਗੇ ਹੋ ਜਾਤੇ, ਬਸ ਮੇ ਨੰਗੇ ਹੋ ਜਾਤੇ ਹੈ, ਔਰ ਉਸਕੇ ਸਾਥ ਸਾਥ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਐਸੇ ਜਜਮਾਨੋ ਕੇ ਪਾਸ ਜਾ ਕੇ, ਆਜ ਕੱਲ ਕੇ ਬੱਚੇ ਨੌਲੇਜ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਨੌਲੇਜ ਮਤਲਬ ਉਨਕੋ ਬਸ ਅਬਸ ਪੈਸੇ ਕੇ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੋ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਏ, ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਏ। ਤੋ ਉਸਕੇ ਸਾਥ ਸਾਥ ਹਮਾਰੀ ਜੋ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਕੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਉਨ ਲੋਕੋ ਕੇ ਉੱਪਰ ਲਗਾਮ ਲਗਾ ਦਿਆ ਜਾਤਾ ਹੈ, ਮਗਰ ਫਿਰ ਵੀ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਤਾ ਹੈ ਔਰ ਕੋਈ ਸਿਸਟਮ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣਤਾ ਹੈ, ਹੈ ਨਾ। ਹਮਨੇ ਵੀ 25-30 ਸਾਲ ਸੇ ਹਮਨੇ ਵੀ ਬਦਾਏ ਪੇ ਜਾਤੇ ਥੇ, ਹਮ ਆਪਣੇ ਜਜਮਾਨੋ ਕੇ ਯਹਾਂ ਜਾਇਆ ਕਰਤੇ ਥੇ, ਜਹਾਂ ਲੜਕਾ ਹੋਤਾ ਹੈ ਯਾ ਲੜਕੀ ਹੋਤੀ ਹੈ ਯਾ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋਤੀ ਹੈ, ਵਹਾਂ ਜਾ ਕੇ ਹਮ ਬਦਾਏ ਲੈ ਆਇਆ ਕਰਤੇ ਹੈ। ਯਹੀ ਇਸੀ ਪੰਜਾਬ ਮੁਤਾਜੀ ਘਟਨਾ ਜਿਹੜੀ ਪਿੱਛੇ ਖਰੜ ਤੋਂ ਆਈ ਸੀਗੀ, ਕਾਫੀ ਵੀਡੀਓ ਵਾਇਰਲ ਹੋਈ ਹੈ, ਕਾਫੀ ਕਿੰਨਰ ਸਮਾਜ ਜਿਹੜਾ ਨੀਚੇ ਵੱਲ ਗਿਆ, ਨਗਾਰ ਵੱਲ ਗਿਆ। ਮੇਰੀ ਜੋ ਕਰੜ ਮੇ ਜੋ ਵੀ ਜੋ ਇੰਸੀਡੈਂਟ ਹੁਆ ਹੈ ਉਸਕੇ ਲਈ ਹਮੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਹਮ ਸ਼ਰਮਨਾਕ ਫੀਲ ਕਰਤੇ ਹੈ ਇਸਕੇ ਲਈ। ਦੇਖੀਏ, ਹਮਾਰੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਵੀ ਯਹੀ ਕਹਿਤਾ ਹੈ ਔਰ ਹਮਾਰਾ ਗੁਰੂਆਂ ਜੋ ਡੇਰਾ ਸੰਸਕ੍ਰਿਤੀ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਡੇਰਾ ਪਰੰਪਰਾ ਹੋਤੇ ਹੈ, ਉਹ ਯਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿਤਾ ਹੈ ਕਭੀ ਤੁਮ ਆਪਣੇ ਜਜਮਾਨੋ ਕੋ ਹਮਾਰੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਵਾਲੋ ਕੋ ਜਬਰਦਸਤੀ ਤੁਮ ਕਰਕੇ ਲੈ ਕੇ ਆਓ, ਜਿਨਕੇ ਪਾਸ ਇਤਨੀ ਕੈਪੈਸਿਟੀ ਨਹੀਂ ਹੋਤਾ ਹੈ ਉਨਕੇ ਸਾਥ ਔਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਿਮਾਂਡ ਕਰੋ, ਇਹ ਕੋਈ ਸਭ ਬਦਾਏ ਤੋ ਹੋਤੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਰ ਕੌਮ ਮੇਂ ਹਰ ਇਸ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਮੇਂ ਅੱਛੇ ਸੇ ਅੱਛੇ ਵੀ ਹੈ, ਬੁਰੇ ਸੇ ਬੁਰੇ ਵੀ ਹੈ, ਐਸੇ ਹਮਾਰੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਕੇ ਅੰਦਰ ਵੀ, ਕਿਆ ਕਰੇ ਮਾਨਤੇ ਨਹੀਂ। ਪਰ ਇੱਕ ਬਾਤ ਹੋਰ ਹੈ ਕਿ ਡੁਪਲੀਕੇਟ ਜੈਸੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਵੀ ਇਹ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਅਸਲੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਡੁਪਲੀਕੇਟ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਸਮੇਂ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਪਕੀ ਮਾਨਤਾ ਕੀ ਜਾਤੀ ਥੀ, ਲੇਕਿਨ ਅਬ ਸ਼ੱਕ ਕੀ ਨਗਰ ਸੇ ਦੇਖਾ ਜਾਤਾ ਹੈ। ਸਹੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਇਹ ਸਹੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਐਸੇ ਮਤਲਬ ਜੈਸੇ ਨਕਲੀ ਵੀ ਬੜ ਚੁੱਕੇ ਹੈ ਅੰਦਰ, ਮੈਂ ਯਹੀ ਕਹਿਤੀ ਹੂੰ, ਦੇਖੀ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਹਮ ਕਹਿਤੇ ਕਿ ਇੱਕ ਉਦਾਹਰਣ ਕੇ ਬਾਤ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੂੰ, ਆਪ ਗੁੱਤੀ ਕੋ ਹੀ ਦੇਖ ਲਈਏ, ਗੁੱਤੀ ਕੌਣ ਹੈ, ਇਤਨੀ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਕਾਮੇਡੀ ਐਕਟਰ ਹੈ, ਯਾ ਕਪਿਲ ਸ਼ਰਮਾ ਕੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਐਸੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੋਤੀ ਹੈ ਜੋ ਕਾਮੇਡੀ ਇਸਮੇ, ਉਸਕੇ ਅੰਦਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਸਾੜੀ ਪਹਿਨਤੇ ਹੈ ਔਰ ਔਰਤੇ ਬਨਤੇ ਹੈ ਔਰ ਔਰਤੋ ਜੈਸੀ ਮਤਲਬ ਜੈਸੇ ਫੀਮੇਲ ਜੈਸੀ ਪੂਰਾ ਇਹ ਡਰੈਸ ਕਰ ਲੇਤੇ, ਸਟਾਈਲ ਕਰ ਲੇਤੇ, ਸਭ ਮੇਕਅਪ ਕਰਤੇ, ਤੋ ਉਹ ਕਿਆ ਕਿੰਨਰ ਥੋੜੀ ਹੋ ਗਏ, ਨਹੀਂ ਕਿੰਨਰ ਨਹੀਂ, ਹੈ ਨਾ। ਐਸੇ ਹਮਾਰੇ ਲੋਕੋ ਮੇਂ ਵੀ ਲੋਕੋ ਕੋ ਸਮਝ ਮੇਂ ਆਨਾ ਚਾਹੀਏ ਨਾ, ਅਗਰ ਇਤਨਾ ਸਾਰੇ ਜੋ ਅਗਰ ਬੱਚੇ ਸਮਝਦਾਰ ਹੈ, ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਲੋਕ ਹੈ, ਐਜੂਕੇਟਿਡ ਹੈ, ਕੁਆਲੀਫਾਈਡ ਹੈ, ਉਨਕੋ ਪਤਾ ਲੱਗਣਾ ਚਾਹੀਏ ਕਿ ਰੀਅਲ ਕੌਣ ਹੈ, ਇਸਮੇਂ ਆਰਟੀਫਿਸ਼ਲ ਕੌਣ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਅਗਰ ਰੀਅਲ ਜੋ ਹੋਤੇ, ਦੇਖੀਏ ਇੱਕ ਬਾਤ ਕੇ, ਰੀਅਲ ਜੋ ਹੋਤੇ ਹੈ ਵੋ ਹੈ, ਰੀਅਲ
कभी नहीं चाहती हैं, जो डेरा कभी नहीं चाहता है, या डेरा परंपरा जो है, जो हमारे परंपरा से जो जुड़े हैं जो लोग हैं, वो कभी ये नहीं चाहते कि तुम भी आ जाओ, तुम भी आ जाओ, तुम भी आ जाओ, आके ताली बजा के अपने हिजड़ा बन जाओ, है ना, कोई नहीं चाहते हैं। मगर कुछ लोग वही पैसा कमाने के चक्कर में अपना आ जाते हैं, क्या करें, बस साड़ी पहन लिए, बस अपना ताली बजा लिए। मगर लोगों को, देने वालों को समझ में आना चाहिए कि ये कौन है, ये डेरे से नहीं जुड़ा है, ये नकली भी हो सकती है, बल्कि लोगों को समझ में। अच्छा, लड़के भी आज तो कल देख रहा हूँ मैं, भी लड़के लिंग परिवर्तन कर रहे हैं और आपका किन्नर समाज में जा रहे हैं, ये भी बहुत बड़ी वो चल रही है क्या बात? देखिए, लड़का है वो, लड़की हो वो, उसकी इच्छा है। देखिए, हमें 2019 में मतलब जैसे सेक्स रिसाइगमेंट सर्जरी का अगर सुप्रीम कोर्ट ने ही इतनी बड़ी सुविधा दिया है, इसमें मतलब जेंडर तो यहाँ होता है, ऑर्गन्स इज नॉट जेंडर, जेंडर इज हियर, है ना। हमारा जो सोच विचार क्या होता है, हमारा सोच विचार क्या एक्सेप्ट करता है, क्या चॉइस करता है, क्या चूज करता है, वो इम्पोर्टेंट है। कोई ऑर्गन्स थोड़ी होता है, ऑर्गन्स का तो आजकल जैसी कहते सर्जरी होती है, सब कुछ होते वाकई में हो रही है, तो बहुत सारे मेल भी मतलब अपनी क्या क्या सर्जरी करवाते, फीमेल्स भी सब करवाते, ये तो कॉमन हो गए। तो मगर सही कह रहे, बहुत सारे जैसे बेरोजगारी, बेरोजगारी है, पैसे के लिए भी आ रहे हैं बहुत सारे, ऐसे लोगों की वजह से हमारा कम्युनिटी बहुत बदनामगी की फेस कर रही है इस टाइम पे। मगर इसके लिए सिस्टम को भी जागना जरूरी है। आपका जो रहन सहन है ना, वो दूसरे को आकर्षित करता भी यार, ये राज्यों से जैसे जैसे रहते हो, इनके पास बहुत महंगी गाड़ियां हैं। अच्छा, इनके लगता है यार ये ही ठीक है काम तो। नहीं, मेरी बात सुनिए, मगर आप ये महंगे गाड़ी और ये सोना और ये पैसा भले होंगे हमारी किन्नरों की कम्युनिटी के अंदर, है ना, बहुत कुछ होंगे, मगर ये जो है फिर भी जो नेचुरली जो प्राकृतिक जो खुशियाँ जो होते हैं, हमारे अपनापन नहीं होती वहाँ, हमारी खुद का जो माँ बाप नहीं होते, हमें माँ बाप के रूप में हमें बहुत सारे जिजमान मिले हैं, राज्य रखे हमारे जिजमानों का ही पैसा है, उन्होंने हमें रानी महारानी बना के बैठा रखे, क्योंकि हम लोग डेरा संस्कृति से बिलोंग करते, डेरा संस्कृति डेरा परंपरा जो है, जो किन्नरों का डेरा परंपरा, मैं कह रही मंगलमुखी, एक मंगलमुखी आज से नहीं है, सदियों सदियों से जाती है, तुम्हारे घरों में आती है, जिजमानों के घरों में, चाहे वो लड़का हो चाहे लड़की हो, चाहे शादी हो चाहे कोई भी मंगल कार्य में जाती है, मंगल कामना करती है, मंगलमुखी कहलाती है जी। तो मगर आजकल जो है कि जैसे पैसे देके, सोना देके, सब कुछ देके, अरे भाई, मगर जो हम जो लेके आते हैं वो हमारे जिजमानों की दुआ है, हमारे जिजमानों ने इतने प्यार से देते, मगर हम एक बात सच्चाई भी है, हमारे जो डेरे की जो परंपरा प्रथा ये कहता है, तुम्हारे घरों में जो बधाई जो लेके आते वो पैसा नहीं है, वो पैसा नहीं है, वो तुम्हारी घरों के दुख बीमारियां परेशानियां बुरे नजर और जो भी कुछ है, इतना सारा जो क्यों देते हो पैसा, एक बात कह रही हूँ, जिजमान क्यों देते इतना सारा पैसे, खुश होके वो खुश होके देते हैं, मगर हमारी ऊपर का बुरा भलाई जो भी है, मेरे बच्चों की जो बुरी भलाई जो भी कुछ है, ये तीसरी नस्ल पर बात ये ना औरतों में गिनती ना मर्दों में गिनती, नहीं तीसरी नस्ल ले जाओ बोल के दे देते, पहले से चलते आ रहा ना, ये आज से नहीं है, सदियों सदियों से तुम्हारे दादा परदादा लोगों ने, उन्होंने भी देख के आए होंगे, तो ये वहां से हम जुड़े हुए हैं। हम कुछ चाहते हैं कि हमारी सिस्टा जो कम्युनिटी के अंदर भी ध्यान देना जरूरी है कि क्या सही हो रहा है क्या गलत हो रही है।
दूसरी बात यह है लड़का हो या किसी के घर में लड़का होता है तो आपके कोई किन्नर ऐसे हैं 51,000 से स्टार्ट करते हैं तो लेकिन उसमें जो लड़का जिसके हुआ है हो सकता है वो गरीब भी हो लेकिन वो भी बहुत बड़ी समस्या है। सही बात है। देखिए जिनके पास जैसे 2100 भी देने की कैपेसिटी नहीं होती है, 3100 भी देने की कैपेसिटी मतलब 3100 भी देने की कैपेसिटी नहीं होते। अब क्योंकि मैं अपने पे मैं कहूंगी ना, मैं अपने पे कहूंगी, अगर मैं जिनके पास 2100 या 3100 रुपए भी देने की कैपेसिटी नहीं होता है उनके पास मैं 3100-21,000 रुपए क्यों मांगे? क्योंकि हमारा रेपुटेशन बहुत इम्पोर्टेंट है वहाँ, हमारा इज्जत बहुत इम्पोर्टेंट है। हम तो कुछ किन्नर आज भी मौजूद है, मैं कह रही हूँ मंगलमुखी आज भी मौजूद है हमारा कम्युनिटी के अंदर, अपने जजमानों को भगवान मानते हैं, वो जैसे देते हैं ऐसा लेके आते, मगर कुछ चेले नाते, देखिए उसमें दो चेले नाते अच्छे रहते हैं, दो चेले नाते ज्यादा पैसे के अवश्य रहते हैं, तो इन लोगों में होता है कि मैं लूंगी बताए बल्कि वो ऐसे एक एरिया में रहकर लड़ाई करते हैं। तो ये चाहते हैं कि आजकल हमारे कम्युनिटी में भी ये भी एक ट्रेंड चला हुआ है, जिसके पास 50-60-70 लोग रहते हैं, चाहे वो पिछले उसकी बैकग्राउंड क्या है क्या नहीं वो नहीं देखते हमारे डेरे में, कुछ लोग ऐसे झुंड बना लेते हैं, झुंड बना के अपना दूसरी जो मजबूरी जो किन्नर होता है, जो गरीब जो किन्नर होता है उसके ऊपर अटैक बोलते हैं। तो इसके अब किसका हेल्प बनता है इसमें, किसका वैसे तो मदद होता है, सिस्टम के होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? सिस्टम भी नहीं हो देते हैं तो बहुत सारे ऐसे जो करप्शन करप्ट भी हो चुके हैं, यही कि जो पुलिस भी डिपार्टमेंट जो है जो थोड़ा पैसा खिला देना उसकी बात करेंगे। तो इसमें किसका गलती है बताइए, क्यों करप्ट लेना है, क्यों ब्राइब लेना? हम तो पहले ही ये चाहते हैं कि हम ताली बजाना नहीं, ताली बजवाना है। मतलब इसमें बहुत सारे कहानियां है, ताली बजाने के लिए मंगल मुखीस है। ताली का मतलब ये नहीं कि काली ताली पीट लिए, ताली के पीछे भी बहुत बड़ा गहरी रहस्य है इसके, ये वाला जो है ये हमारे बुजुर्गों ने जो हमें दे के आए, ये परंपरा है हमारा, ये हमारा बिजनेस नहीं है। आप सब मैं अपनी मंगलमुखी बहनों को भी कहूंगी हर डेरे में, चाहे वो पंजाब के हो, दिल्ली के हो, चाहे पूरे भारत में, चाहे हरियाणा के, चाहे हिमाचल प्रदेश कहीं के भी जो किन्नर हो, मैं उन सबके लिए भी यही मैं अपना रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ। मैं नेशनल प्रेसिडेंट ऑफ मंगलमुखी मंडल काजल मंगलमुखी, बस किसी से इतनी डिमांड ना करे, वो तकलीफ उठा के या किसी से ब्याज से पकड़ के पैसा तुम्हें दिया जाए, वो कहाँ दान होता है बताइए, वो कहाँ बधाई होता है? मैं भी यही कहती हूँ। एक बात और है, जैसे अभी हमने पता किया था, जैसे आपने एक वेबसाइट दिया है पूरे इंडिया के लेवल के ऊपर आप वेबसाइट चला रहे हो जिसका मंगलमुखी नाम के नाम चला रहे हैं। हाँ जी, हाँ जी। तो जैसे उसमें जो आपने डिटेल है कैसे कैसे किया? देखिए ये है मंगलमुखी मंडल है, मंगलमुखी मंडल मतलब जैसे ये एक सेंट्रलाइज्ड सिस्टम के जरिए, आजकल तो सब पढ़े लिखे दुनिया सब एजुकेटेड है, क्वालिफाइड है, जो भी अगर आपको सुविधा है कन्वीनियंस है तो वो आपके मोबाइल है, आपके हाथ में है, सब कुछ आप ऑनलाइन से ही सब कुछ पता लगा लेते हो, नाम बताते हो तो उसी वक्त आप सर्च कर लेते हैं। हाँ जी, हाँ जी। वेबसाइट से ये है कि मंगलमुखी मंडल जो है आपके एरिया के अगर कोई 4 जन या 5 जन जैसे कोई भी बंदे भी आ सकते हैं, किन्नर बन के आके कोई भी इंसिडेंट करके चले जाए तो किसकी नाम बदनाम होगी? किन्नरों की होगी ना। इसके लिए अगर कोई ऑनलाइन में सब कुछ है, भाई इन किन्नरों का गलियां कहाँ है, इनकी किन्नरों का एरिया कौन सी है, इस एरिया की कौन है किन्नर बोल के अगर सर्च करेंगे, इनके पास कोई कार्ड होता है क्या किस किस्म का कोई?
नहीं अभी कार्ड भी हम मुहैया करवा रहे हैं अपने मंगलमुखी मंडल की तरफ से, अभी अभी काम कर रहे हैं, हमने शुरू किया है, 2 साल हो गए इसको, बहुत कुछ आगे बढ़ चुके हैं, इसमें बहुत सारे किन्नर जुड़े हुए हैं, चाहे कन्याकुमारी से लेकर कश्मीर तक, जो ये वाला जो है आपने उसमें मंगलमुखी मंडल में उस डेरे के किन्नर का आप रेसिडेंशियल प्रूफ एड्रेस ले सकते हैं, और उसका एरिया कौन सी है, कौन सी एरिया है, क्योंकि अगर हमने एरिया की इश्यू लेके लड़ाई लेके अगर कहीं पुलिस थाना जाते हैं या कहीं भी आप कोर्ट में भी जाते, कहीं सुनवाई नहीं होती है क्योंकि वहां कोई लीगल नहीं है, तो इसीलिए जरिए इसी के जरिए देखते हुए सिस्टम भी इसकी फायदा उठा सकते हैं कि सदुपयोग कर सकते हैं कि वाकई में ये सही है जिसकी, क्योंकि अगर ये कम्युनिटी बनता है, अगर ये कम्युनिटी बन के कोई अगर ऐसे काम करता है तो वो कम्युनिटी है, वो कोई झूठे नहीं होते हैं। कम्युनिटी का जब नाम होता है ना, जैसे हम किसी टीवी चैनल का बता लें, अगर हम जाएंगे कहीं तो पहले ही आप सर्च कर लेगा ये वाकई यार वो फलाना चैनल है ये फलाना आदमी है। ऐसी तरह से आपने एक मंगलमुखी वेबसाइट बनाई है जो उसमें रजिस्टर्ड होगा उसको एक आई कार्ड भी आप इश्यू कर रहे हैं। ये सबसे ज्यादा जितनी जो बच्चे वालों के लिए, जिजमानों के लिए, क्योंकि जिजमान सिर्फ अपनी एरिया की जो किन्नर है, जो सदियों सदियों से मतलब पुराने से आते हैं, उनके दाद गुरु, उनके परदाद गुरु, उनके चेले नाती से जो आते रहे हैं, उन्हीं को ही बताई दिया जाए, ना कि जैसे कोई आ गए सवेरे आके ताली बजा ली, वो बताए दे बोले तो फिर उसको आप वहां से सर्च करके मंगलमुखी मंडल से आप पूछ सकते हैं, आपने अपने कोई चेले नातियों को भेजा है, ये कौन है? नहीं, हमने कोई चेले नातियों को नहीं भेजे, तो तब क्या कर सकते, आप FIR करवा सकते हैं उस किन्नर के ऊपर, क्या पता वो किन्नर है कि क्या पता बेरूपिया भी हो सकते हैं, कोई भी ऐसे कोई बड़ा इंसिडेंट करके, कोई भी कुछ बड़ा काम करके किन्नरों के ऊपर ब्लेम आती है, इसीलिए तो ये सिस्टम के लिए भी बहुत अच्छी है कि मंगलमुखी मंडल जो है एक सेंट्रलाइज सिस्टम है, एक अपनी ऑनलाइन के जरिए आप सब कुछ अपने पास सकते हैं। चलो किन्नरों की जब हम जैसे चर्चा कर रहे हैं वे तो खत्म होने वाली नहीं है, बहुत से चीजें हैं जो अभी भी हम आगे चल सकते हैं, लेकिन जैसे किन्नरों में भी हम देखते हैं कि बहुत ज्यादा किन्नर सुंदर भी होते हैं, लोग जैसे औरतें सुंदर नहीं होती, इतने किन्नर सुंदर होते हैं, लोगों को समझ में नहीं आता किन्नर है या कोई औरत है। हाँ जी, ऐसा भी होता है। देखिए वो है सुंदरता जो है वो चेहरे पे नहीं होना चाहिए, चेहरे की सुंदरता पे कभी नहीं जाइए, चाहे कोई भी किन्नर हो, चाहे कोई स्त्री हो, चाहे कोई भी हो, जो मन की सुंदरता जो होता है जब वो चेहरे पे झलकता है, जो समझदार जो होते हैं वो पहचान लेते हैं, है ना, सब कुछ देखो सुंदरता तो सोच और विचार में होना चाहिए, तो कुछ है किन्नरों के अंदर आजकल तो आप सबको पता है, अगर सुंदरता पाने के लिए आपको बहुत सारे ऐसे ड्रामाटोलॉजिस्ट आए हुए हैं, है ना, उसके साथ साथ सर्जरी आया है, और उसके साथ साथ आप क्या कहते हैं स्किन ग्लो के लिए भी आया हुआ है, मतलब बहुत कुछ टेक्निक आया हुआ है कि उसके जरिए भी सुंदरता पाया जा सकते हैं, और कोई कोई नेचुरल जो होता है वो सुंदरता तो सुंदरता नेचुरली सुंदरता आप उस मंगलमुखी में देख सकते हैं जिसको जो
प्यार, जो सच्चा प्यार जो अपनी जिजमानों से करती हैं, जो अपनी बच्चे वालों से करती हैं, वो हमेशा मंगलमुखी यही समझती है कि मैं अपनी जिजमानों के आंगन की तुलसी हूँ। ना वो हिंदू देखती है, ना वो मुस्लिम या सिख या ईसाई देखती है, वो सब घरों में जाती है। सब घरों में जाके उसकी सिर्फ वही काम होता है कि मंगल कामना करना, जो वही मंगलमुखी कहलाती है। थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आपने बहुत अच्छी जानकारी जो हमारे दर्शकों के साथ शेयर की है। हम भी चाहते हैं कि जो किन्नर है उनका जो मसला है, जब मसले होते हैं वो मसले जो आपके किन्नर समाज से ही ऐसे कुछ लोग हो जिनको एक पदवी दी होनी चाहिए, उनके बीच जाकर वो फैसला होना चाहिए। जैसे आप कहते हैं पुलिस वाले पैसे पे बिक जाते हैं, वो उधर कौन से पे भी नहीं, जी जहाँ पैसा आएगा। सही बात है, कहीं भी सुनवाई नहीं होता है। देखिए इसी का ही फायदा उठा के क्या करते, किन्नर अपना झुंड बना लेते हैं, झुंड बना के उसका बादशाह बना के जाओ, जिजमानों के ऊपर फिर प्रभाव पड़ता है। वो सब तो दबाव तो जिजमानों के ऊपर ही पड़ता है। इसके लिए मैं हाथ जोड़ के विनती है, सबसे पहले पूरे हमारे पंजाब के जिजमानों को, आप अपनी एरिया के जो किन्नर हैं, जो बुजुर्ग हैं, जो गुरु हैं, उनको पूछिए। तुम्हारे अगर कोई तुम्हारे घर में कोई आके उसकी चेले नाते आके आपको परेशान करके बधाई ले गए, कोई कुछ ले गए, पहले उनके गुरुओं को जाके पूछिए और उसके साथ साथ उसको प्यार से समझाइए। देखिए मेरी बात सुनिए, हमने ये इतनी कैपेसिटी हम इतने ही दे सकते हैं, हम इतने ही दे सकते हैं। बहुत देने वाले तो लखों भी देते हैं, बहुत देने वाले वो देते, मगर कंपेयर करना छोड़ना चाहिए। हमारा कम्युनिटी के लोग, हमारा मंगलमुखी कम्युनिटी के लोग कंपेयर नहीं करना चाहिए। कहीं 1100 भी मिल जाए तो अब मत्ते पे लगा लो, 2100 भी मिले तो मत्तों पे लगा लो, 21000 पे भी मिले तो मत्तों पे आंखों पे चूम के लगा लो, 51000 रुपए भी देने वाले हो तो मत्तों पे आंखों पे लगा के दोबारा 21 बार आएंगे बोल के दुआ करके आओ, क्योंकि वो तो हमारे जिजमानों का घर है, ये हमारा बिजनेस नहीं है। आप सबको आज जोड़ के विनती है काजल मंगलमुखी की तरफ से और पूरे मंगलमुखी मंडल की तरफ से, प्लीज हमारी जो परंपरा है उसको आप नहीं बिगाड़ना। आप बिगाड़ोगे भी नहीं, हमें पूरी तरह विश्वास है ना बिगड़ेंगे। हमारे जिजमान अंदाता बैठे हैं, वो अच्छाई क्या है और बुराई क्या है वो समझेंगे, और नकली क्या है असली क्या है वो समझेंगे। सिर्फ गोरे चमड़े और अच्छे दिखने में, ब्यूटी दिखने में कोई वो उसमें ये नहीं होता है। मन से और सोच विचार से सुंदर बन के जाइए, अपने जिजमानों के घर मंगलमुखी और मंगल कामना करिए, बस यही कहना चाहता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। मेरे दर्शकों एक चर्चा के उत्ते बिल्कुल कमेंट करो, साढ़े जिहड़े मंगलमुखी जी बैठे हैं एक कमेंट का जवाब भी देंगे, जे थोड़ा कुछ क्वेश्चन आता है उसका जवाब भी दे देंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आपका सबका।